check this out guys, this is a Kawasaki ZX14R, हमारे ZX10R की बड़ी बहन. This is one of the fastest production motorcycle ever made in back in 2017. और ये बाइक का जो वेट है which is 269 किलोग्राम. 0 to 100 only 2.5 seconds. Isn't it fast? ये ड्रैग रेसर्स की पहली पसंद रहती थी, बट आज हमारे गैराज में आई है एंड यहाँ पे होने वाली है कंप्लीट सर्विस फ्रॉम टॉप टू बॉटम, फ्रॉम फ्रंट टू बैक, रेडिएटर से लेके कॉन्सेप्ट तक, सस्पेंशन से लेके एग्जॉस्ट तक, सारी चीजें आज हम यहाँ पे गैराज में करने वाले हैं इसकी कंप्लीट सर्विस. Isn't she crazy? So guys, कैसा लगा आपको ये वीडियो? The hyper bike Kawasaki ZX14R. एक दिन मैं भी ओन करूंगा ये बाइक because this is the bike which moves the crowd aside. आप लेके चलोगे ना, सब हट जाएंगे. So guys, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा ये हाइपर बाइक का, तो प्लीज जाके चैनल को सब्सक्राइब करो and also press the bell icon so you can get the latest update. तब तक के लिए जय हिंद जय भारत. Bye bye. Okay.